वायरिंग को भी निकालेंगे और देखेंगे वाकई में हमारा वायरिंग ख़राब है या हमारा स्पॉकेट में इशू है। तो इस तरह से इसको निकाल लेते। यहाँ पर देख पा रहे हैं निकल चुका है। तो वायरिंग को भी बाहर ले लेते हैं, आपको सारी चीज़ लाइव बताएंगे। तो प्रॉब्लम वाकई में कहाँ से है वो देखना पड़ेगा। यहाँ इस तरह से निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर वायरिंग को भी निकाल चुके हैं और ऊपर तरह से इसको चेक करते हैं क्या कंडीशन है इसका, कि हमारा प्रॉब्लम है। यहाँ पर दिखा दे इसका कंडीशन। तो वायरिंग यहाँ प्रॉपर तरह से है, इसमें कोई इशू नहीं है। दोस्तों इसका क्या करेंगे, इसका जो है चेन स्पॉकेट पूरा सेट कंप्लीट लाएंगे और पूरा स्पॉकेट को चेंज करेंगे। यहाँ पर दिखा दे स्पॉकेट का कंडीशन देख पा रहे होंगे, ये भी चलता, बाकी इसका चैन जो है कट चुका है।